अगर आपकी खांसी बहुत ड्राई है, बहुत ज़्यादा सूखा है, खांसते खांसते परेशान हो जा रहे हैं, इतना ना ज़्यादा खांसी है, कंटिन्यू खांसी हो रहा है, खांसने की वजह से आप को दम घुटने सा हो जा रहा है। और ये खांसी अक्सर कब हो रहा है? रात में ज़्यादा हो रहा है, जैसे ही आप लेट रहे हैं, जैसे ही आप सो रहे हैं, उस समय आपकी खांसी बहुत ज़्यादा हो रहा है। गले में लग रहा है कुछ कुछ सेंसेशन हो रहा है, वहाँ पे इरिटेशन हो रहा है गले में। तो उस कंडीशन में एक मेडिसिन आती है जिसका नाम है ड्रोसेरा। आप ड्रोसेरा की 30 पोटेंसी की 4 बूंद सुबह शाम कम से कम 3 दिन तक लीजिए। बहुत अच्छा रिजल्ट, किसी भी तरह का ड्राई खांसी हो और रात में बढ़ जा रहा है, उसमें बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको।